Samsung top loading washing machine model WA85BSO. प्रॉब्लम इस डेड है। अभी क्या डेड है हम चेक करेंगे। कैसे चेक करना है इसको? मल्टीमीटर लेना है आपको। पैनल खोलना है आपको। कुछ काम नहीं करा। मल्टीमीटर लेना है। एसी में का सेट करना है। ये डीसी एसी में हो गया। और ये ब्लैक और वाइट जो आप देख रहे हैं मेन सप्लाई है। तो 30 वोल्टेज आ रहा है, इसका मतलब वायरिंग ओके है। पीसीपी का प्रॉब्लम है इसमें। तो अभी हम देंगे पीसीपी रिपेयरिंग करने के लिए इसको। उसके बाद हम चेक करेंगे फिर से एक बार। इस तरह से चेक करना है आपको पीसीपी किस तरह से। अगर पीसीपी तक सप्लाई आता है तो 30 वोल्ट, तो आपका वायरिंग सब ओके है। पीसीपी का प्रॉब्लम है। तो कुछ सीखने मिला आपको तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। गॉड ब्लेस यू।